Okay, the words which describe noun or pronoun. Like if I am having a book, okay, what will you say about this book? This is a thin book, okay? So what kind of book it is? Thin. So thin word has told about this noun. This is noun and thin has described this noun. So thin is an adjective, okay? Words that describe noun or pronoun, like beautiful girl. So what kind of girl? Beautiful. This is adjective. Okay. It is describing this noun. Okay. This word is describing this noun. Okay. Big building, small pen, interesting book, okay, now first write this much. Done, ma'am. Okay. One or two example you write. What, ma'am? Two examples you write. Okay. Now, kinds of adjectives. First is adjective of quality. That means when you put a question or not, please don't write and click on your videos. Now listen, if I write a sentence, if I put a question or noun with the words what kind of, so whatever answer you get, that is adjective of quality. What I said, noun है, नाउन के ऊपर आप क्वेश्चन करोगे, सेंटेंस
sentence mein noun ke upar. What kind of? So when you get any answer, that is adjective of quality. Okay. Like. The red bag is full of books. Okay. Now see, in this sentence, bag is noun. So we will put a question. What kind of bag? Red, red. Suhani. Don't write anything. If you are not writing, you do not get it. Ah, see here. So what kind of bag? Red. So this is adjective of quality. Now books is also a noun. What kind of book? Or what kind of books? It is not mentioned, so leave it. Adjective of quantity. How much? Now see, don't write, I say. Swami, how many times? I'm giving you time for writing now. In this video, I can give you the notes. If you are here only to write, then I can give you notes. You can write and understand. Okay, I have some food to feed. Food is noun. How much food? How much food? Noun. So this is adjective of quantity. Okay, now write this much. Some who are now. Yes. Done, ma'am. So, Hani, you have done? Yes, I'm done.
adjective of number. How many? She has 5 pencils in her box. Pencil noun. So, how many pencils? Ma'am, 5 pencils. Adjective of number is 5. Then, demonstrative adjective is that these, those. You have to mind that after these words you will use a noun. Okay, this book is hers. Ma'am, this that hello paddles belong to the king. These rooms are clean. Those ladies are well dressed. Every time in words ke baad noun aaya hai. Agar noun nahi aayega, this will not be a demonstrative adjective. Okay? Chalo. To that. मैम मुझे ना ब्लर दिख रहा है. ओके सुहानी ओके. यस यस मैम.
done ma'am. मैम ये डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव में ये देख के बाद बुक ही क्यों लगाया? मैंने वही तो बताया नाउन आना चाहिए इसके बाद, तभी वो डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, नहीं तो नहीं है. ओके डन मैम. ओके interrogative adjective. In this adjective, WH verb comes. But after that WH verb, there will be a noun only. Okay? Ma'am, we can write. Yes, you can write.
डन ओके नाउ टेक आउट योर टेक्स्ट बुक लिटरेचर बुक मैम ग्रामर की मैम वेट आई कम इन टू मिनट्स लिटरेचर बुक मैम टू मिनट्स Now, in Unit 1, Exploring Symbols, first activity, you will find the nouns. Ma'am, but मुझे तो वो poem नहीं है. तुम्हें क्या है literature? Ma'am, मेरी first poem pirate story है. तुम्हारी तो बुक अलग है ना यस मैम ओके जो तुम्हारी पोयम है ना उसके अलावा जो फर्स्ट चैप्टर है उसकी फर्स्ट पैराग्राफ में से आप नाउन फाइंड करो हाँ तो दूसरा जो है ना बी सेक्शन बी द एडवेंचर ऑफ द मासून हाँ सो फ्रॉम दिस फर्स्ट पैराग्राफ यू फाइंड आउट नाउन्स ओनली फॉर फ्रॉम फर्स्ट पैराग्राफ हाँ राइट नाउ टू डू दैट मच ओके मैम यस मैम मुझे तो मेरी ये वाली टेक्स्ट बुक है तो मुझे भी चैप्टर वन में वो एक्टिविटी वन में वो नाउन यस इन फर्स्ट एक्टिविटी यू विल फाइंड द नाउन्स यस मैम Done, ma'am. Speak up. Yes. First, poor Masoon Granada, a scarily bread family. Just a moment. First word was? First is poor. Poor, then? Masoon. Okay, then? Granada. What? Granada. Spelling. Bolo to zara spelling. Granada. What is this Granada? Sentence ke according kya hai ye? Ma'am, I have not read it. Ma'am, I think so. It is a
name of a place. It has started from a capital letter? Yes, ma'am. Then it will be proper noun. Ma'am. Yes. Ma'am, see, once upon a time, there was a poor masoon in Granada. Hanto place, that is correct. Yeah, after that? Then scarily. Scarily is adverb, it is not noun. Ma'am, par scarily ko hum touch thod na kar sakta hai. Wo abstract noun nahi ho sakta. वो फीलिंग होती है scarily मतलब कि आप वे बता रहे हो how okay. how it is going to be done so this is not a noun okay yes then bread bread okay then a family okay then person okay done ma'am Okay, now Dhere, you tell. Ma'am, yes, ma'am. Ma'am, don't. Yes, ma'am. Ma'am, first hai Kolkata. To Rabindranath Tagore nahi hai? Ma'am, Rabindranath Tagore hai, maine underline kiya hai. Achha, okay. Ma'am, feel hai Kolkata. Okay. मैम फिर है एंथम पोएट भी तो है यस मैम पोएट और मैम फिर एंथम नेशनल एंथम मैम फिर लिटरेचर और नोबेल प्राइज नहीं है नोबेल प्राइज यस मैम मैम फिर मैम वो टैगोर आएगा टैगोर यस ही द पर्सन ना पर्सन इज ऑलवेज अ नाउन और मैम फिर पोएट्री ओके मैम फिर वो पोयम ओके मैम फिर वो 16 आएगा 16 यस मैम 16 फिर टैगोर और फिर भानु नो मैम नो मैम मैम पेन भी आएगा पेन मैम पेन भी आएगा फिर बनु भी आएगा और सिम्हा भी आएगा और सनलाइन भी आएगा ओके डन मैम ओके चलो नाउ नेक्स्ट Okay, now there you have to find the adjectives from the fox and the rabbit. Yes, ma'am. Activity 8, page 9, the fox and the rabbit. You will have to find the adjectives. And Suhani, from next paragraph, you find adjective in your करू ना बेटा द फॉक्स एंड द रैबिट लिखा है ना यस मैम वो स्टोरी पूरी रीड करनी है एक्टिविटी 9 के बिफोर में यस मैम Ma'am, done. Is it a small paragraph? Then do another one also. Okay, ma'am.
मैम थर्ड पैराग्राफ में तो कोई है ही नहीं एडजेक्टिव. रीड करो धीरे धीरे थर्ड पैराग्राफ. मैम वो सिर्फ वन लाइन का ही है थर्ड एंड फोर्थ आल्सो. हाँ तो उसके आगे नीचे तक कर दो ना. अगर वो वन वन लाइन के देन डू मोर. मैम फोर्थ वो फोर्थ एक वन लाइन का है और जो फिफ्थ है ना वो तो बहुत बड़ा है. हाँ तो फिफ्थ वाला कर दो. ओके मैम. मैम सी मैम क्राई एडजेक्टिव है. सी आर वाई क्राई एडजेक्टिव है. नहीं क्राई वर्ब है. क्राई मतलब रोना काम करना कुछ. ये एक्शन हो रहा है तो ये वर्ब है. वर्ब किए हैं हमने धैर्य. क्या मैम वर्ब्स करे हैं मैम. यस मैम हम लोगों ने वर्ब्स कर लिए है ना. यस मैम. कब का डन मैम. ओके नाउ यस देयर यू टेल फर्स्ट. यस मैम. मैम वो मैम पहले सेंटेंस मैम पहले पैराग्राफ में देयर देन There, there. So there is not an adjective. मैं वो demonstrative adjective में there नहीं आता. बेटा this, that, these, those, there नहीं आता. Yes ma'am. मैं feel very, very. Very. Fox है noun. फॉक्स के बारे में कौन सा वर्ड बता रहा है कुछ चीज. मैम फॉक्स क्लेवरनेस. हाँ सो क्लेवर इज एडजेक्टिव. व्हाट काइंड ऑफ फॉक्स. क्लेवर. सो क्लेवर इज एडजेक्टिव. मैम वेरी एडजेक्टिव नहीं है. वी ई आर वाई वेरी एडजेक्टिव नहीं है. नहीं. यस मैम. फिर क्लेवर. ठीक है. फिर हंड्रेड. करेक्ट. मैम फिर ये एक्सेप्ट एनिमीज आएगा. नहीं बेटा. टू एस्केप. एस्केप के पहले टू लिखा है ना तो वो वर्ब है. ओके. यस मैम. फिर ओनली ओनली. ओके. मैम फिर वर्क्स तो नहीं आएगा. No. मैम फिर डन मैम. वेट सुमन. मैम तीसरे पैराग्राफ में एक भी नहीं आएगा. ओके. मैम फोर्थ पैराग्राफ में वेट आएगा. थर्ड पैराग्राफ में हाउ मेनी वेज. वेज कितनी है.
डेज वर्ड के बिफोर में कुछ लिखा एस्केप डेज के बिफोर में मेनी मेनी मोर मेनी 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 वेज लिखा है ना मेनी वेज जो सेकंड लाइन है उसमें यू शुड नो मेनी वेज तो वेज कितनी है मेनी सो दैट मेनी विल नंबर एडजेक्टिव ऑफ नंबर मैम फिर फोर्थ पैराग्राफ में भी एक भी नहीं आएगा ठीक है ओके मैम फिर फिफ्थ पैराग्राफ में लिप्ड आएगा एल ई ए पी ई डी नहीं लिप्ड तो वर्ब है रैबिट ने क्या किया लीप किया तो दैट इज वर्ब यस मैम फिर मैं माय आएगा एम वाई माय हाँ आ सकते हैं पोजेसिव एडजेक्टिव है वो मैंने आपको नहीं बताया क्योंकि बहुत डिटेल में आते नहीं इसलिए नहीं बताया बट दैट कैन बी माय मींस पोजेसिव एडजेक्टिव मैम फिर व्हाट भी आएगा व्हाट वन व्हाट डब्ल्यू एच ए टी व्हाट भी आएगा मैम डब्ल्यू एच ए टी व्हाट आर यू गोइंग टू डू तो व्हाट भी आएगा What के बाद कोई नाउन थोड़ी लिखा है पर मैम व्हाट इंट्रोगेटिव में तो आता है ना मैंने आपको बताया था ना कि ये जो इंट्रोगेटिव वाले वर्ड्स हैं उसके एकदम बाद कोई नाउन आना चाहिए तभी वो डेमोंस्ट्रेट इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव है नहीं तो नहीं होंगे यस मैम मैम फिर मैम फिर मैम सिक्स्थ पैराग्राफ में फर्स्ट आएगा फर्स्ट एफ आई आर एस टी नहीं मैम वो एडजेक्टिव ऑफ नंबर नहीं हुआ पर बेटा उसके एकदम बाद कोई नाउन तो आना चाहिए उस वर्ड के एकदम बाद कोई नाउन आना चाहिए यस मैम मैम फिर बेटर आएगा बेटर यस मैम फिर मैम क्लेवर उससे पहले अनदर भी है अनदर वे अनदर आएगा यस अनदर और फिर क्लेवर फिर मैम कॉच तो नहीं आएगा ना नहीं नहीं आएगा ना ठीक है मैम डन ओके नाउ सुहानी योर टर्न यस मैम फिफ्थ पैराग्राफ में पोर्टल होटल नो मैम पोर्टल ऑफ अ हाउस पोर्टल नो नहीं मैम पर ऐसा नहीं हो सकता बिफोर द पोर्टल ऑफ द हाउस हाउस कैसा है पोर्टल हाउस कैसा है पोर्टल ऐसा आंसर आ रहा है आ रहा है कोई हाउस कैसा है बॉटल नो देन पोंडेरियस स्पेलिंग बोलो पी ओ एन डी ई आर ओ यू एस पोंडरस पोंडरस के बाद क्या लिखा है डोर हाँ तो ये आएगा पोंडरस आएगा एंड स्मॉल ओके देन आफ्टर दैट दूसरे पैराग्राफ में क्या करना है आप कह रहे थे फिफ्थ पैराग्राफ बहुत बड़ा है तो उसके अंदर क्या एक ही दो वर्ड है टू वर्ड्स है यस मैम अच्छा आप रीड करो तो फर्स्ट लाइन धीरे धीरे ओके टू दिस द मासून मेड ऑन नो ऑब्जेक्शन सो ऑब्जेक्शन के पहले नो है वो भी आ सकता है मैम पर नो कैसे आएगा नो एडजेक्टिव नंबर है नो नंबर है क्योंकि ऑब्जेक्शन यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट नाउन है सो उसके पहले में नाउन के पहले में कुछ आ रहा है नाउन को कुछ डिस्क्राइब कर रहा है तो मैम अगर जो भी नाउन होगा उसके पहले जो भी आएगा तो वो जाएगा नहीं
जो भी आएगा नहीं, अगर उसके पहले ऐसा वर्ड आ रहा है जो उसके बारे में कुछ डिस्क्राइब कर रहा है, ओके तुम हर बार नाउन को चेक करो, नाउन के बिफोर वाला वर्ड बताओ, फिर मैं बताऊंगी आपको। नाउन के पहले हाउस, हाउस नाउन के के पहले पहले हाउस, नहीं नहीं हाउ नहीं, नाउन नाउन है ना, वो हाउस है और उसके हाँ पहले ए है, ए स्पेलिंग बोलो। ए ए फॉर एप्पल मैम। नहीं ए तो आर्टिकल है, दिस इज नॉट एन एडजेक्टिव। ओके उसके बाद सेकंड नाउन बोलो। ब्लाइंड फोल्डेड, हाँ ब्लाइंड फोल्डेड के आगे क्या लिखा है? बींग। हाँ तो ब्लाइंड फोल्डेड आ सकते हैं, मतलब ब्लाइंड फोल्डेड है वो एडजेक्टिव है। हाँ ब्लाइंड फोल्डेड कौन, एक इंसान, बींग का मतलब तो कोई इंसान, तो बींग बीन फोल्डेड, ब्लाइंड फोल्डेड मींस। तुम ब्लाइंड फोल्डेड के बाद में क्या लिखा वो बताओ। ब्लाइंड फोल्डेड के बाद ही हिम, ही एच ई ब्लाइंड फोल्डेड ही, यस पूरा सेंटेंस रीड करो। हाँ, सो बीइंग ब्लाइंड फोल्डेड ही वाज लीड बाय स्ट्रेंजर थ्रू वेरियस रफ लैंड एंड विंडी। यहाँ पर लिसन, ये जो ब्लाइंड फोल्डेड है ना, इसके बाद कॉमा है, उसके बाद आगे कंटिन्यू होता है, वो अलग से क्लॉज है, एक अलग से छोटा सेंटेंस है वो। बीइंग ब्लाइंड फोल्डेड कैसा है वो, बीइंग मतलब, अब ये यहाँ पर एडजेक्टिव नहीं है। चलो अब दूसरा नाउन बताओ। Passages until they stopped before the portal of a house. तो नहीं है कोई, चलो आगे। The stranger then applied a key, turned a creaking lock and opened what sounded like a ponderous door. लॉक, इतना लंबा मत बोलो, थोड़ा रुक के बोलो। लॉक के बिफोर में क्या है? लॉक की क्रिंग। हाँ तो ये क्रिंग आएगा एडजेक्टिव। व्हाट काइंड ऑफ लॉक? क्रिंग लॉक। ओके क्रिंग लॉक एंड ओपन्ड व्हाट साउंड लाइक पॉन्डेरियस डोर। मॉन, व्हाट क्या बोला? मॉन साउंड लाइक अ पॉन्डेरियस डोर। डोर, पॉन्डेरियस डोर। स्पेलिंग बोलो भाई। मैम आपने तो कहा पॉन्डेरियस, स्पेलिंग बोलो आप। पॉन्डरस को पॉन्डेरियस बोल रहे हो यार। पॉन्डेरियस स्पेलिंग बोलो। मैम आपने तो बोला था कि एडजेक्टिव है, तो पॉन्डरस है ये, पॉन्डरस है, पॉन्डेरियस नहीं है। हाँ तो ये एडजेक्टिव है। हाँ ओके। दे एंटर द डोर वाज क्लोज्ड एंड बोल्टेड। नहीं कुछ नहीं है इसमें। एंड द मासून वाज कंडक्टेड थ्रू एंड एंचिंग कॉरिडोर एंड विच कॉरिडोर, विच कॉरिडोर, ECHOING ECH OING echoing, echoing corridor, echoing, यहाँ पर echoing है adjective। ओके echoing corridor and a spacious hall too and हाँ wait wait, hall कैसा है, what kind of hall, spacious, हाँ तो ये भी आएगा, spacious is also। इतने सारे हैं एडजेक्टिव और तुमने दो बताए इससे, बोलो चलो आगे। स्पेशियस हॉल टू एन इंटीरियर पार्ट ऑफ द बिल्डिंग। व्हाट विच पार्ट, इंटीरियर पार्ट, तो इंटीरियर इज ऑल्सो एडजेक्टिव।
हियर द बैंडेज वॉज रिमूव्ड फ्रॉम हिज आईज. Whose eyes? His eyes. So his is also adjective. But ma'am, his कैसे हुआ? He नहीं हुआ ना. His possessive adjective. Possessive adjective मतलब जो relation बताते हैं. किसका? किसकी eyes? तो उसकी eyes. तो relation है. So relation वाले भी possessive adjective होते हैं. My, his, her, their, वो सब होते हैं. ठीक है? Yes. So गुड यू ट्राइड. पूरा नहीं हुआ, बाकी है, करो चलो बोलो. कॉमा एंड ही फाउंड हिमसेल्फ इन अ कोर्ट डिमली लाइटेड बाय अ सिंगल लैम्प. इसमें कोई नहीं है. ओके देन मैम वेट. ओके So I will send you the worksheets related to these only. Okay? Yes. Now you are having your another session, I hope. Fine, okay. Let me check. Yes, ma'am. SS. Okay. Bye then. You will get Bye. Your teacher soon, okay? Bye. Bye. Good evening, Beta. Good evening, ma'am. Good evening. Suhani, homework kiya hai, Beta? क्यों सौम्य चला गया? सौम्य और ध्याना दोनों नहीं है. मैं वो पहले लेक्चर से ही नहीं आया. आज आप दो ही हो? यस मैम. चलो तो फिर क्या करने, गेम खेलना है? बातें करते हैं. आंसर ही नहीं दे रहा है कोई. बातें करेंगे मैम. नहीं सुहानी, हम पढ़ेंगे. धैर्या, हम पढ़ेंगे, है ना धैर्या? यस मैम. मैं वो हमारा चैप्टर 3 तक गवर्नमेंट हो गया और चैप्टर 4. चलो तो आज तू आज मुझे लर्निंग, तेरी वर्कबुक है स्कूल की वर्कबुक? मैम स्कूल की वर्कबुक नो मैम, टेक्सटबुक और वर्कबुक दोनों नहीं आई है सोशल साइंस की. अरे बेटा वर्कबुक ही नहीं आई है तेको? यस मैम नहीं आई है. डाइजेस्ट है? डाइजेस्ट मैम 2 मिनट में देख के आता हूँ. आजा देख कर आ, मैं तब तक सुहानी से पूछ. यस सुहानी, मैंने होमवर्क दिया था पहले, वो दिखाओ मुझे. यस धैर्या, है कुछ डाइजेस्ट? है डाइजेस्ट भी नहीं है, टेक्स्ट बुक भी नहीं है, कुछ भी नहीं है एसएस का. ओके मेरे पास है, पर अभी मैं मम्मी के वहां हूं, यहां पे मेरे पास वर्कबुक और डाइजेस्ट नहीं है, घर पे है. पर कोई नहीं, रुको. मैम सी मैंने किया है, वो सारे जो नेम्स लिख रहे थे ना. सुहानी रुको, मैं स्पॉटलाइट करती हूँ बेटा आपको, तो मुझे दिखेगा. यस दिखाओ बेटा. ये जो आप नेम्स, यस ये वो है. और सारे ऑब्जेक्टिव्स आपको मिले बेटा? हाँ मैम, बट मुझे लॉन्ग आंसर नहीं मिले. यू आर नॉट ऑडिबल, आपकी आवाज आ नहीं रही है इतनी. मैम अब आ रही है? हाँ अब आया. हाँ तो मुझे ना लॉन्ग आंसर सिर्फ फर्स्ट वाला मिला, सेकंड वाला मुझे नहीं मिला. पर लॉन्ग आंसर्स तो स्कूल में से आपको करवाएंगे नहीं बेटा?
हाँ मैम पर करवाएंगे, बट उन्होंने अभी तक लिखवाया नहीं है। लिखवाया नहीं है ना, तो बस लिखवाएगी तब करना बेटा। ओके मैम। मैम पर फर्स्ट वाला है ना वो तो मैंने टेक्स्ट बुक से ढूंढ लिया, पर सेकंड वाला नहीं मिल रहा है। ओके और मैम सर ने बोला है कि अब जो नेक्स्ट चैप्टर होगा ना वो हिस्ट्री में से नहीं होगा, ज्योग्राफी में से होगा। मैं वही करवा रही हूँ आज आपको, आप पिक्चर्स क्लिक करके रखो वो चैप्टर के, तब तक मैं धैर्य को काम दे देती हूँ। ओके चलो धैर्य। यस मैम। अब आपको मैं काम देती हूँ, दो मिनट रुकना पड़ेगा, फर्स्ट चैप्टर का टेक्स्ट बुक रीड करना शुरू करो, तब तक मैं आपको शेयर करती हूँ, उसका स्क्रीनशॉट लेना आपको। ओके पर दो मिनट रुकना पड़ेगा। यस मैम। धैर्या, स्कूल में कुछ लिखवाया आपको? नो मैम, स्कूल में फर्स्ट चैप्टर ही अभी लर्निंग चल रहा है, रीडिंग चल रहा है। यस मैम। मैम मेरा हो गया। एक मिनट बेटा।
सुहानी हो गया ना, एक मिनट मैं धैर्य को वर्क दे देती हूँ। धैर्य दिख रहा है आपको? यस मैम। स्क्रीनशॉट ले लो इसका बेटा। यस मैम। क्या हो गया सुहानी? मैम ले लिया। मैं तो मैम कुछ बोली ही नहीं। ओके बेटा आई थॉट। रुको हाँ धैर्य। लो मैम ले लिया। 23 तक था ना? यस ये लो 23 के बाद। यस मैम। रुको रुको ये थोड़ा सा ऐसे आया है। रुको ये नहीं ले पा रहे हो ना तुम? यस मैम। रुको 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 ये अभी इससे हो नहीं रहा है मैम। पटापे ना इसे छोटा रखो तो हो जाएगा। मैंने छोटा ही लिया था गलती से, ये जूम हो गया ज्यादा। ओके इतना सॉल्व करो तुम। मैम तो वो दो स्क्रीनशॉट लिए उतना सॉल्व कर दूं? हाँ ये वाला मैं देती हूँ। रुको मैम मैं वो क्वेश्चन के साथ ही लिखना है कि मैं क्वेश्चन के साथ रुको चलो लो। नहीं ये जूम ही आ रहा है। भेजती हूँ मैं वापस भेजती हूँ। इतना सॉल्व करो हो जाए तो मुझे बताना। ओके धैर्य क्वेश्चन के साथ लिखो मैं वापस भेजती हूँ आपको। सुहानी ज्योग्राफी का कौन सा चैप्टर है? द अवर एनवायरनमेंट। मैम वो तो सिर्फ दो पेज का ही है, 1 और 2। क्या चैप्टर का नाम क्या बोला बेटा आपने? रिपीट करो वापस। अवर एनवायरनमेंट चैप्टर नंबर। ओके ओके आ एनवायरनमेंट। ओके मैम आप जो होमवर्क की जो पीडीएफ वर्कशीट भेजोगे तो हाँ। वो कंटिन्यू मतलब उस वहां से ही करनी है क्या बेटा? आप जो होमवर्क की जो वर्कशीट भेजोगे ना तो हाँ। वो हमें वर्कशीट से ही लिखना है कि उसके पहले भी आपने जो भेजा है वहां से? नहीं नहीं, नहीं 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 मैं जो भेजूंगी वहीं से। ओके और मैम फाइल बना के करना है ना?
हाँ फाइल बना के करना। चलो अब मैं तुम्हें शेयर करने के लिए बोलूं तो तुम्हारा हम थोड़ा बहुत स्टार्ट करते हैं। चलो आई हैव अलाउड यू, यू कैन शेयर नाउ। मैम आपको दिख रहा है? यस बेटा, यस। ये फर्स्ट पेज है, दिस इज द फर्स्ट पेज। ओके, सो इट इज अ नेचुरल एनवायरनमेंट, द इमीडिएट सराउंडिंग और द कंडीशन इन विच लिविंग बीइंग एग्जिस्ट। अच्छा पहले एनवायरनमेंट का मतलब क्या होता है तुम मुझे बताओ। मैम एनवायरनमेंट मींस अवर अराउंड अस व्हाट आर थिंग्स डन इज कॉल्ड एनवायरनमेंट। हमारे आजू बाजू जो भी है उसको हम एनवायरनमेंट बोलते हैं। ठीक है, हमारे आजू बाजू जो भी उसको हम क्या बोलते हैं, एनवायरनमेंट बोलते हैं। तो जो भी हमारे सराउंडिंग है, जो भी लिविंग बींग एग्जिस्ट होते हैं, जो भी कैरेक्टरिस्टिक है उसको हम एनवायरनमेंट बोलते हैं। अब इसमें दो टाइप के कंपोनेंट्स, इस लाइन को अंडरलाइन कर दो। द नेचुरल एनवायरनमेंट हैज टू कंपोनेंट, अबायोटिक और बायोटिक, उसको अंडरलाइन कर दो। ये फिल इन द ब्लैंक्स में आ सकता है और आज आपको लिखना भी है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे अबायोटिक, या उसको फिजिकल कंपोनेंट बोलते हैं। इसमें है दिस इंक्लूड नॉन लिविंग। इसमें क्या होता है, नॉन लिविंग होता है। अब यहाँ पे तुम्हें नॉन लिविंग में तीन फीचर्स बताए गए हैं, लैंड, वाटर, एयर, और एक फोर्थ होगा बायोस्फीयर। है ना, बायोस्फीयर है ना, चार हो गए। नो मैम, बायोस्फीयर नहीं है। ओके, देखो यहाँ पे आपको तीन बोला है, लैंड जिसको हम लिथोस्फीयर बोलते हैं, वाटर जिसको हम हाइड्रोस्फीयर बोलते हैं, एयर जिसको हम एटमॉस्फेयर बोलते हैं। ये तीन जो है ना वो डोमेन ऑफ अर्थ है, वो क्या है, लेयर्स ऑफ अर्थ है। लैंड को हम लिथो, लिथो का मतलब होता है रॉक, वो एक लैटिन वर्ड है। लिथो का मतलब होता है रॉक और स्फीयर का मतलब होता है अपर लेयर। अब ये जो हमारा अर्थ का जो सबसे ऊपर का सॉलिड क्रस्ट है, ठीक है, ये जो अर्थ है गोल से, उसके अंदर तीन पार्ट होते हैं अगर आपको पता हो तो, क्रस्ट, कोर, मेंटल। दे बेटा कुछ भी प्रॉब्लम है तो आपको पूछना है। दे, अरे दे क्या, धैर्य। यस मैम। कुछ भी प्रॉब्लम है तो आपको पूछना है, आप टेक्स्ट बुक की मदद से आंसर्स ढूंढ सकते हो। यस, ठीक है, तो ये इतना अभी वर्कशीट करो, दूसरा फिर मैं आपको ओपन करके देती हूँ अभी। ओके, अब जो उसमें से जो क्रस्ट का लेयर है, उसका जो ऊपर पार्ट है रॉक का, टॉप मोस्ट लेयर, जहां पे हम रहते हैं, एनिमल और प्लांट एग्जिस्ट करते हैं, और वो प्लांट, इट सपोर्ट प्लांट्स एंड मेक एग्रीकल्चर पॉसिबल। ठीक है, तो उस लेयर में कल्टीवेशन भी होता है और वो हमें मिनरल्स भी देते हैं। तो ये लैंड जो पार्ट है उसको हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। लिथो का मतलब रॉक, स्फीयर का मतलब लेयर। समझ में आया बेटा? पूरे अर्थ में 29% लैंड है और 71% वाटर है, पता है आपको? और इसीलिए हम ऊपर स्पेस में से इस अर्थ को देखते हैं तो हम ब्लू प्लैनेट बोलते हैं, क्योंकि वो कैसा लगता है, ब्लू, बिकॉज 70% इज विथ वाटर। ओके, नाउ द सेकेंड डोमेन इज वाटर। वाटर ऑन द अर्थ सरफेस और उसके बिलो इट इज एज वेल एज द एटमॉस्फेयर मेक्स द हाइड्रोस्फीयर। ओके, हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रो मीन्स वाटर, स्फीयर मीन्स लेयर, राइट? इसमें हाइड्रोस्फीयर में लेक, सी, ओशन, रिवर, स्ट्रीम, गल्फ, बे, ये सब आ जाता है, वो पानी है सब। ठीक है, अच्छा आपको मेन सोर्स ऑफ वाटर पता है? ये वाटर का मेन सोर्स पता है आपको? पानी हमें मेन कहाँ से मिलता है? रेन। यस, रेन। और सबसे ज्यादा अर्थ में पानी कहाँ पर है? ओशन में। 97%, 100% जो पानी है सी में, गल्फ में, रिवर में,
ओशन में सबसे ज्यादा ओशन में है 97. आपको सारे ओशन के नाम पता है ना, पैसिफिक ओशन, एटलांटिक ओशन, आर्कटिक, और वो सब ओशन yes, और वो सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इंटरकनेक्टेड, आपको पता है ना, वो सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं. ओके तो ये पानी भी बहुत वाइटल यानी इम्पोर्टेंट है एनिमल, ह्यूमन और सर्वाइवल के, हमारे तीनों के. एयर, एयर यानी कि क्या, द एवरीथिंग दैट सराउंडिंग अस, जो मेरे अभी आजू बाजू है उसको मैं एयर बोलती हूँ, राइट. द एयर सराउंडिंग द एनवलप ऑफ एयर दैट सराउंडिंग अस इज नोन एज अ दिस, इस एयर में मिक्सचर ऑफ गैसेस है. यस डेरिया बोलो बेटा. मैं वो राजवर्धन का फादर राजवर्धन है. नहीं बेटा, उसके हर्षवर्धन के पापा बोलो या राजवर्धन के पापा बोलो या राजेश्री के पापा बोलो, सभी के पापा तो एक ही थे ना. मैम प्रभाकर वर्धन. नहीं पता था. अगर धैर्य, अगर हर्षवर्धन के पापा प्रभाकर वर्धन है और हर्षवर्धन का भाई राज्यवर्धन है, तो राज्यवर्धन के पापा कौन हुए? प्रभाकर वर्धन. तो फिर उसके कहां तू अलग से पापा लेकर आएगा? हुआ तेरा डाउट क्लियर? यस मैम. बेचारा हर्षवर्धन नीचे आ जाएगा. चलो अब देखो यहाँ पे, द एयर विद द मिक्सचर ऑफ गैसेस एनवलप्स द अर्थ इज कॉल्ड द एटमॉस्फेयर. ये हमारा थर्ड डोमेन है, वो है एटमॉस्फेयर. ओके तो यहाँ सी सुहानी, आई वाज आस्किंग ना, बायोस्फेयर इज हियर इट इज, कैन यू सी हियर इट इज बायोस्फेयर, दिस इज द फोर्थ डोमेन. आई विल एक्सप्लेन यू, वेट. नाउ इसमें हमें ये बोला है मिक्सचर ऑफ गैसेस. डू यू नो वॉट गैसेस आर मिक्सचर इन एयर? आपको कुछ पता है बेटा सुहानी, एयर में कौन से मिक्सचर्स होते हैं? मैम उसमें वाटर होता है, नहीं वाटर मिनरल्स, हाँ वाटर वेपर होता है. बेटा मेन गैसेस उसमें होते हैं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड एंड अदर गैस, राइट. सबसे ज्यादा कौन सा परसेंटेज होता है? नाइट्रोजन 78, फिर 21 ऑक्सीजन, राइट. इस तरह से सारे परसेंटेज होते हैं. ओके तो इस तरह से सारे गैसेस होते हैं इस एयर में, मिक्सचर ऑफ गैसेस. उसके अलावा डस्ट पार्टिकल होता है, वाटर वेपर होता है, बहुत सारा एटमॉस्फेयर में कवर होता है, और ये भी हमारे लिए बहुत ही वाइटल फंक्शन है. फॉर एग्जाम्पल इसमें ओजोन है, ओजोन गैस, ये ओजोन गैस है एटमॉस्फेयर में जो हमें प्रोटेक्ट करते हैं सन के जो रेज आते हैं. कौन से रेज आते हैं? अल्ट्रा वायलेट रेज, उससे हमें प्रोटेक्ट करते हैं. ओके अब सुहानी गो बैक टू द प्रीवियस, मैंने जितना पढ़ा वो आप एक बार रीड करो मेरे सामने, और स्पेसिफिकली आपको कुछ डाउट हो तो मुझे पूछो. रीड करो बेटा. मैम हाँ धैर्य. मैं वो किंग सुहानी वेट, और आपको जो से पढ़ना है सुहानी रुको. हाँ बोलो धैर्य. मैं वो किंग ससंग किल मैं वो उसमें प्रभाकर वर्धन आता है ना? नहीं बेटा, किंग शशांक ने किसको मारा था? हर्षवर्धन के भाई को. हर्षवर्धन का भाई कौन है? राजवर्धन. राजवर्धन हाँ उसको मारा था. चलो सुहानी आपको पढ़ना है. मैम अनम्यूट होके बोलना है. नहीं म्यूट, हाँ अनम्यूट होके बोलना. ओके नेचुरल एनवायरनमेंट द इमीडिएट सराउंडिंग और the conditions in which living being exist and develop their characteristics make the environment. The natural environment has two components, abiotic and biotic. Abiotic or physical component. First, land. Land or the lithosphere is the solid crust on which human beings, animals, and plants exist. It supports plants and makes
एग्रीकल्चर पॉसिबल इट सप्लाइज मिनरल्स सेकेंड वाटर वाटर ऑन द अर्थ सरफेस बिलो इट एज वेल एज इन द एटमोस्फियर मेक्स द हाइड्रोस्फियर इट फुलफिल्स द वीटल ह्यूमन एनिमल्स एंड प्लांट्स नीड फॉर सर्वाइवल मैम वॉट इज वीटल Vital, vital it is. Important. You can write the okay. meaning in your textbook. Important. Okay. Third, air. Air or the mixture of gases that envelops the earth is called atmosphere. The atmosphere has many gases which perform various vital functions. For example, the ozone in the atmosphere protects us from the harmful ultraviolet rays of the sun. Ma'am, but ye jo ozone hai वो तो एक टाइप का लेयर ही है ना तो वो एयर कैसे हो गया पूरा मैं बता दूं अब जो हमारा एटमॉस्फेयर है ना उसमें बहुत सारे लेयर होते हैं क्या होते हैं आपको इसके बाद वाला चैप्टर कौन सा है एयर चैप्टर है आपको आपके टेक्स्ट बुक में देखो तो इंटीरियर ऑफ द अर्थ उसके बाद देखो एयर होगा Earth movements and major landforms. अच्छा उसके बाद देखो. Wait. Atmosphere. है ना atmosphere. उसमें diagram दिया है layers के. Stratosphere, troposphere, stratosphere, exosphere, manosphere, ionosphere. दिया? हाँ मैम दिया है. दिया है ना हाँ बस वो वाला लेयर दिख रहा है देखो अभी अपने पास रखो बुक मैं आपको समझाती हूँ सबसे पहला लेयर कौन सा है टोपोस्फियर है यस उसमें हम लोग रहते हैं नो माउंटेन एवरेस्ट में है टोपोस्फियर तो यानी हम लोग हमारे हमारे सराउंडिंग ये जो एयर है वो टोपोस्फियर में है उसके ऊपर स्ट्रेटोस्फियर दिया है यस जहाँ पे प्लेन फ्लाई करता हुआ दिखाया है तुम्हें यस एंड वेदर बलून यस तो जो भी एयर जो प्लेन होते हैं वो उस लेयर में फ्लाई होते हैं उसके ऊपर क्या दिया है मेसोस्फीयर दिया है कि थर्मोस्फीयर दिया है मेसोस्फीयर यहाँ पे मिट्रज बर्न होते हैं दिखाया है ना एक मिट्रज बर्न हुआ करता दिखाया है ना स्टार वो होता है वो ना यस यस उसके ऊपर क्या दिया है थर्मोस्फीयर यस यस और उसके ऊपर क्या दिया है एग्जोस्फियर और उसके ऊपर है आइनोस्फियर आइनोस्फियर तो नहीं है नहीं दिया होगा वो अभी अभी वाला लेयर है जहाँ पे सारे आइनोस एटम्स मॉलिक्यूल्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ठीक है वो जब आएगा चैप्टर में आपको अलग से पूरा मेरा मैं शेयर करके आपको समझाऊंगी अच्छा अब ये जो ट्रोपोस्फियर है ना उसी में एक लेयर होता है ओजोन लेयर एक पूरा सा एक लेयर होता है जो सन के रेज आते हैं ना वो डायरेक्ट हम तक पहुंचते नहीं है समझ में आया वो ट्रोपोस्फियर लेयर में ही होता है तो ये एयर सारे लेयर्स ही होते हैं समझ में आया तो मैम तो ये जो ओजोन लेयर में जो वेदर बलून और जो ये एरोप्लेन है वो सन के ऊपर फ्लाई करते हैं सन तो बेटा कितना दूर है ये सारे लेयर्स के भी बाद सन है बेटा तो मैम जो प्लेन है ये सारे लेयर्स है सन कितना दूर है हमसे अब कोई भी अगर इतना नजदीक कहाँ पर है बेटा आपको सन ये सन है और कौन से नंबर पे रोटेट होता है उसपे सन के बाद तुरंत कौन सा आता है प्लैनेट और कौन सा नंबर वाला प्लैनेट है जो रोटेट होता है सन से तो फिर कितनी दूरी है और अर्थ में इतने सारे लेयर्स होते हैं और वो थर्ड तीन यानी उसके पहले दो प्लैनेट और उसके बाद सन अब समझ में आया तो सन की रोज वो दोनों प्लैनेट से पास होते हुए हम पे डायरेक्ट नहीं आते उसके बाद भी सन का रेज आता है सन हमसे नजदीक नहीं है सन की किरणें हम तक आती है और ये सारे लेयर्स को उसको पास करना पड़ता है और ट्रोपोस्फियर में आने के वक्त भी एक ओजोन लेयर होता है उसको पास करके उसको हमारे पास आना तो मैम तो ये जो
एरोप्लेन है वो ट्रोपोस्फियर के ऊपर मतलब ओजोन लेयर है, ओजोन लेयर के ओजोन लेयर में फ्लाई करते हैं। ओजोन नहीं है वो स्ट्रेटोस्फियर लेयर है बेटा, देखो प्लेन और ऊपर एक आपको रॉकेट दिया होगा, सैटेलाइट दिया होगा, सैटेलाइट वाला दूसरा पिक्चर होगा। हाँ, मेसोस्फियर। यस, वहां पे हमारे सैटेलाइट होते हैं जिससे हमें सिग्नल मिलते हैं। okay. और उसके नीचे है हमारा प्लेन, इसी लेयर में फ्लाई होता है वो, ट्रोपोस्फियर लेयर में नहीं फ्लाई हो सकता है। उसको कौन से लेयर में फ्लाई करना पड़ता है प्लेन को? स्ट्रेटोस्फियर लेयर में फ्लाई करना पड़ता है, उसको एक डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ता है। तो वो कौन से लेयर में फ्लाई कर सकता है? तो मैम वो मेसोस्फियर में फ्लाई नहीं कर सकता? नहीं, मीटियोर्स होते हैं वहां पे, बर्न हो जाएंगे हम लोग। ओके, समझ में आया? हर एक लेयर का एक एक फंक्शन होता है, समझ में आया ना बेटा? तो मैम ये जो होते हैं तो हमने ऐसे पार्टीशन बना के दिए कि ऐसे होता है, पर रियल में हमें ऐसी लाइनिंग दिखती है? नहीं होती, नहीं, इमेजिनरी लाइंस है ये, लेयर्स हमने बनाए हैं। पर जब वो प्लेन चलाते हैं ना तो जैसे जैसे वो ऊपर जाते हैं, देखो आपको दिया होगा कि अर्थ से कितने किलोमीटर हाई है वो। पहला है 16 किलोमीटर, ट्रोपोस्फियर 16 है ना? ना, 8 to 13। अच्छा, 8 to में इस तरह से दिया, 8 to 13। तो जब वो प्लेन से जाते हैं ना तो उनको मेजरमेंट आता है, मशीन ऐसा फिक्स किया होता है, तब उनको पता चलता है कि वो कितने हाइट पे जा रहे हैं। इधर अर्थ से 50 किलोमीटर, मतलब यहाँ पे लैंड है उसके ऊपर 50 किलोमीटर के ऊपर वो चलाता है प्लेन। समझ में आया ना बेटा? तो उसको पता चलता है कि वो कौन से लेयर में। क्लियर? यस। फिर मैं ये चैप्टर होगा तो सारा आपको डिटेल में उसको समझाऊंगी। चलो अब हम आते हैं, ये वाला पता चल गया, अब आपका डाउट क्लियर हो गया हार्मफुल अल्ट्रा वायलेट रेस वाला। चलो अब हम आएंगे बायोटिक कंपोनेंट, जिसमें हम फोर्थ डोमेन ऑफ द अर्थ पढ़ेंगे और वो है बायोस्फीयर। वो कौन सा है? बायोस्फीयर। इसमें ऑल फॉर्म ऑफ लाइफ होता है, यानी के लिविंग भी और नॉन लिविंग भी। लिविंग बींग यानी के जो दे आर फाउंड इन टू 6 किलोमीटर इन द एटमोस्फियर एंड अप टू ओशन के डेथ 7 किलोमीटर। नैरो बेल्ट, इन दोनों के बीच का जो स्फीयर होता है जिसमें लिविंग नॉन लिविंग दोनों एक साथ इंटरैक्ट होते हैं, उसको बायोस्फीयर बोलते हैं। अब इसमें भी दो कैटेगरी होती है, प्रोड्यूसर या जिसको ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं, कंज्यूमर या जिसको हेटरोट्रॉफ्स बोलते हैं। आप साइंस पे पढ़ा होगा अपने फोर्थ फिफ्थ में, राइट? प्रोड्यूसर अभी भी पढ़ रहे हैं। अच्छा, जो अपना खुद का खाना डायरेक्टली बनाते हैं, जैसे प्लांट कौन से प्रोसेस से खुद का खाना बनाते हैं? फोटोसिंथेसिस। यस, फोटोसिंथेसिस, राइट? और कंज्यूमर यानी के ऑर्गेनिज्म जो इनके ऊपर डिपेंड रहते हैं। ओके, चलो अब ये बायोटिक कंपोनेंट वाला पढ़ लो। तो मैम ये जो नॉन लिविंग थिंग्स है वो हमसे कैसे इंटरेक्ट होता है? वो तो नॉन लिविंग होता है। नॉन लिविंग यानी के लैंड, वाटर एंड एयर, इनको नॉन लिविंग गिना है। एनवायरमेंट नॉन लिविंग यानी नेचुरल एनवायरमेंट, और लिविंग यानी के ह्यूमन बींग, प्लांट और एनिमल। जब ये दोनों इंटरैक्ट होते हैं उसको बायोस्फीयर बोलते हैं। समझ में नहीं आया, मैं समझाती हूँ। यहाँ पे बायोस्फीयर यानी के जो एनवायरमेंट है, एनवायरमेंट में तीन चीज है, लैंड, वाटर और एयर, एटमोस्फियर। ये तीन नेचुरल एनवायरमेंट जो कुदरत ने हमें दिया है, तीन चीज, लैंड, वाटर, हाइड्रोस्फियर और एयर, एटमोस्फियर। उन वो किसके साथ इंटरैक्ट होते हैं? हमारे साथ। प्लांट उन पे डिपेंड है, हम उन पे डिपेंड है और एनिमल डिपेंडेंट है। जब ये तीन, ये लिविंग थिंग है, हम लिविंग बींग है ना, ह्यूमन बींग, प्लांट एंड एनिमल, वो क्या हो गए? लिविंग बींग, यानी वो हो गए बायोटिक कंपोनेंट्स। वो क्या हो गए? बायोटिक। और वो किसके साथ इंटरैक्ट करते हैं? अबायोटिक। तो कौन से तीन कंपोनेंट्स है अबायोटिक के? लैंड, वाटर एंड एयर। जब ये दोनों इंटरैक्ट होते हैं उसको बोलते हैं बायोस्फीयर। हाँ, अब समझ में आया बेटा? यस। ओके, चलो अब ये वाला पार्ट फिर भी एक बार पढ़ लो, और इसमें से कुछ भी डाउट हो तो पूछ। इन इंक्लूड्स ऑल फॉर्म ऑफ लाइफ इंक्लूडिंग प्लांट्स एंड एनिमल्स। लिविंग बींग्स आर जनरली फाउंड अप टू अ हाइट ऑफ 6 किलोमीटर इन द एटमोस्फियर एंड अप टू द डेथ ऑफ 7 किलोमीटर इन द ओशन।
This narrow belt of about 13 kilometer in which all forms of life exist is called biosphere. In the biosphere, there are two important categories of living beings, producer or autotrophs, organisms that produce their food on their own food directly from the environment, for example, plants. Consumer or heterotrophs means organisms. So anyway, carrier, beta, look what it is doing. Carrier, carrier. Yes, ma'am. अकेले क्यों खा रहे हो? क्या मैम? अकेले क्यों वेफर खा रहे हो? बालाजी की वेफर हमें भी चाहिए। यस मैम, थोड़ी भूख लगी थी इसलिए। तो अकेले खा रहे हो, मुझे भिजवाओ। चलो, कितना खत्म हुआ? ऑफ है तेरा, म्यूट है, तू कैसे बोलेगा? मैं वो दूसरा पेज कंप्लीट होने आया है। वीडियो ऑन रखना है, ऑफ नहीं करना है। अभी मेरे सामने लिखो, ठीक है? हाँ लिखो, चलो। यस सुहानी, ये नीचे वाला अंडरस्टैंडिंग स्किल वाला पढ़ना। अब इसमें मैं आपको अंडरलाइन करवा दूं, ये वाला है बायोस्फीयर की दो इंपॉर्टेंट कैटेगरीज है, ये वाला पॉइंट भी लिख देना। तो फिर बायोस्फीयर, ये सारे डेफिनेशन है, वो सारे समरी है उसमें होगा, मैं एक बार देख लूंगी फिर आपको टिक करवाऊंगी। चलो अभी अंडरस्टैंडिंग स्किल वाला पढ़ लो तुम सुहानी। ओके, द ओजोन लेयर इन द एटमॉस्फेयर हैज बीन डैमेज्ड बाय द एमिशन ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन। हाँ, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सीएफसी गैसेस। फाइंड आउट व्हाट सीएफसी गैसेस आर एंड what problem have cropped up because of the damage to the ozone layer due to these gases. तो ये ओजोन लेयर में डैमेज हो गया है, यानी छोटा सा होल हो गया है। एमिशन यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस बहुत आ गया एटमोसफेयर में। मैं आपको बता देती हूँ, ये आप अंडरलाइन करते हैं, ये फुल फॉर्म में आ सकता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन अर्थ के प्रोटेक्टिव हाइड्रो ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, राइट मैम? हाँ बोलो बेटा। मैम वो पुलके से टू रोड ओवर डैश इंडिया, तो मैम वो साउथ आएगा ना? हाँ बेटा, यस मैम। चलो मैं आपको ये बताती हूँ, यहाँ पे उनको बोला है ना कि फाइंड आउट ये गैस व्हाट क्लोरोफ्लोर गैसेस आर, राइट? यस। इसमें तीन एलिमेंट होते हैं, देखो, कार्बन, क्लोराइन एंड फ्लोराइन, इसलिए उसको क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोलते हैं। क्लोरो यानी क्लोराइन, फ्लोरो यानी फ्लोराइन, और कार्बन क्लोरो फ्लोरो फ्लोराइन। तीन एलिमेंट्स होते हैं इसमें, मैम। ये क्लोरो और फ्लोरो क्या है? ये केमिकल है जो एटमॉस्फेयर में, ये गैस है जो एटमॉस्फेयर में, ये गैस बढ़ गया है, और ये गैस तीन एलिमेंट के बने हुए होते हैं, ठीक है? मैं पर ये गैस बनता किससे है? हाँ, मैं आपको बता दूं।
मैम हर्षवर्धन कनौज का किंग है ना, देखो कहीं और उसको शिफ्ट करना है ना। हाँ तो कनौज रखते हम लोग। रुको हाँ सुहानी मैं एक्सप्लेन करती हूँ। ये फैक्ट्री से आते हैं, ये कहाँ से आते हैं? फैक्ट्रीज इंडस्ट्री से आते हैं, ठीक है। वो ब्लैक कलर का धुआं निकलता है चिमनी से। हाँ यस यस, ये फैक्ट्री से आते हैं, फिर ये स्ट्रेटोस्फीयर के लेयर तक चले जाते हैं और वहां पे वो जो ओजोन के मॉलिक्यूल्स होते हैं उसको तोड़ने लगते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं, वो उसको क्या करते हैं, वो डिस्ट्रॉय करते हैं। तो फैक्ट्री से जो आते हैं बाहर वो सनलाइट में पहुंचते स्ट्रेटोस्फीयर लेयर में जाते हैं और ओजोन के मॉलिक्यूल को तोड़ना शुरू करते हैं, जिसके ओजोन लेयर में पतला होता जा रहा है। वो लेयर कैसे होता जा रहा है? पतला, क्योंकि उसके अंदर के जो मॉलिक्यूल्स है उसको वो तोड़ रहे हैं, ठीक है। तो मैम अभी तो कितना ट्राई कर रहे होंगे इसे तोड़ने के लिए। वो दिन बर दिन, इसलिए तो ओजोन लेयर थिन हो रहा है और ग्लोबल वार्मिंग यानी बहुत गर्मी इसीलिए तो बढ़ गई है, बिकॉज दिस ओजोन लेयर इज गेटिंग थिन। तो मैम ये ओजोन लेयर है वो हमने बनाया है या भगवान ने दिया है? नेचुरली है बेटा, हमने कुछ तो नहीं बनाया। अगर ये खत्म हो जाएगा तो हमने सिर्फ ये धुआं बनाया है, ये बात तो सही है। पर मैम भगवान ने दिया, जैसे कि हम देखो माउंट आबू जाते हैं तो उसमें जैसे वो पत्थर नहीं होते पहाड़ की, ऐसा लगता है कि ये तो गिर जाएंगे पर गिरते ही नहीं है, तो फिर ये ओजोन लेयर क्यों ऐसा हो रहा है? मैम हाँ बोलो। मैम वो हर्षवर्धन हैज डिवाइडेड हिज रूटीन इनटू दैट पार्ट्स, तो मैम थ्री पार्ट्स आएगा ना। बेटा देखो ये ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, अचानक से अर्थक्वेक आना, सुनामी होना, कई जगह पे साइक्लोन होना, बाढ़ आ जाना, ये सारे कुदरत के यानी कि हम एनवायरनमेंट के साथ छेड़छाड़ी कर रहे हैं, तो क्या वो चुप रहेगी एनवायरनमेंट? नहीं ना। तो ये सब ग्लोबल वार्मिंग, बिन बहुत गर्मी होती तो बारिश होना, अचानक से बहुत गर्मी गिरना, ये सब इसी का इफेक्ट है, ओके। So this is find out what KFC gases are. So they are the gases which are emitted from the industries. और उसके वजह से ये ओजोन लेयर को पतला कर रही है, ठीक है। चलो अब आगे वाला पार्ट क्या है सुहानी? इंटरेक्शन बिटवीन द कंपोनेंट्स ऑफ द एनवायरनमेंट, उसको हम इकोसिस्टम बोलते हैं, राइट। अब ये जो इंटरेक्शन है लिविंग और नेचुरल सराउंडिंग, इन दोनों के बीच का जो इंटरेक्शन है उसको हम बोलते हैं इकोसिस्टम, ठीक है। ये जैसे कि लेक है या डेजर्ट है, लेक का एक अलग से इकोसिस्टम होता है, डेजर्ट का एक अलग से इकोसिस्टम होता है। इसके अलावा भी मैं एक्सप्लेन करूंगी, पहले तुम ये वाला पढ़ो, मैं आपको ज्यादा एक्सप्लेन करती हूँ। कौन सा इंटरेक्शन वाला? The interaction and relation between all living organism amongst themselves as well as with their physical environment, natural surroundings forms a complex system referred to as an ecosystem, and the unique or conspicuous area like a lake or a desert can form a distinct ecosystem by itself. The organism found in any of these ecosystems would happily survive provided the conditions remain favorable. Suhani, tumhara stop karo sharing to main tumhe ecosystem बताऊं। ओके कर दिया।
मैं वो सेकंड पेज में जो 23 तक है ना, वो 23 नंबर मुझे सही से दिखाई नहीं दे रहा है, तो मैं क्या करूँ? उसको क्वेश्चन भी नहीं दिखाई दे रहा है। लिखो, मैं बोल रही हूँ। यस मैम। हर्षवर्धन held a religious congregation every dash year. मैं वापस रिपीट कर रही हूँ, हर्षवर्धन held a religious, मैम 10 years आएगा ना, 5 सुहानी, सुहानी चलो बेटा, पे अटेंशन हो भैया। सो दिस इज अ इकोसिस्टम, इकोसिस्टम एक्वेटिक का अलग से इकोसिस्टम होता है, कोरल रीफ, डेजर्ट। यहाँ पे टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम जो हमें देखने को मिलता है, देखो ये इकोसिस्टम्स के एग्जांपल है। हर एक के अलग अलग इकोसिस्टम्स होते हैं। इसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है। फॉरेस्ट इकोसिस्टम अगर हो तो उसमें क्या होता है, ग्रास, सॉइल, विंड, सनलाइट और एनिमल। अगर ओशन का इकोसिस्टम हो, ओशन में, तो उसमें क्या होता है, फिश, क्लोरल, रॉक, जो एट द बॉटम होता है, पानी का टेम्परेचर। तो देखो फिश लिविंग है, बाकी सब नॉन लिविंग है, समझ में है? ऐसे इंटरेक्शन हुआ लिविंग और नॉन लिविंग में। अगर मैं फॉरेस्ट की बात करती हूँ तो ग्रास, सॉइल, विंड और सनलाइट, जिसमें एनिमल लिविंग है, बाकी सब नॉन लिविंग है, ठीक है? यहाँ पे भी ये इकोसिस्टम है, लिविंग एंड नॉन लिविंग, दिख रहा है? फिर मैं दूसरा आपको, ये वाला मैंने आपको समझाया। यस, ये अलग अलग सब जगह के इकोसिस्टम्स हैं। पॉन्ड का इकोसिस्टम तो देखो, हर एक जगह का हर एक इकोसिस्टम। यस, यही समझाना चाहती हूँ, ये टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम है। देखो ये पॉन्ड का इकोसिस्टम है, ये फिश, फ्रॉग, डियर, प्लांट, ये इंसेक्ट, ये छोटा सा बग, फिर ये बेर, ये बर्ड, ये सब जब मिलके, वाटर, ये सब जब इंटरेक्शन करते हैं, उसको हम इकोसिस्टम बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं? इकोसिस्टम बोलते हैं, जब ये सब इंटरैक्शन करते हैं एक दूसरे के साथ। yes. ये तो फूड वेब है। ये नहीं आएगा आपको, इकोसिस्टम सर्विस नहीं आएगा। अब देखो अबायोटिक फैक्टर्स हैं, ठीक है, जो दिस आर नॉन लिविंग कंपोनेंट्स इकोसिस्टम में।
जो नॉन लिविंग है, विंड, सनलाइट, सॉइल, ये नॉन लिविंग है. उसके सामने लिविंग, लिविंग प्लांट, एनिमल, फंगी, बैक्टीरिया, और नॉन लिविंग वाटर, सन, सॉइल, ये दोनों जब इंटरैक्ट होते हैं उसको हम इकोसिस्टम बोलते हैं. समझ में आया बेटा? तो मैम हम तो ये भी कह सकते हैं ना कि ह्यूमंस भी नॉन लिविंग है, सिर्फ ये जो होता है ना, ह्यूमन बीइंग इज लिविंग. हम बायोटिक में आते हैं बेटा. नहीं मैम, पर देखो हमारी आत्मा ही हमें चला रही है ना, मींस ऐसा नहीं बेटा. ठीक है, देखो यहाँ पे एग्जांपल दिया है, नॉन लिविंग, लिविंग, यहाँ पे लिविंग, ये नॉन लिविंग, ये एक इकोसिस्टम है. फिर ये मराइन इकोसिस्टम है जो पानी में होता है, ये मराइन इकोसिस्टम है. ओके मैम, ये जो बहुत सारे प्लांट्स नहीं होके मैंने देखा है, मींस कुछ प्लांट्स होता है ना वो पॉन्ड्स में या सी में अंदर ही रहते हैं, तो मैम वो ऐसे मतलब पानी में ऑक्सीजन, पानी में ऑक्सीजन होता है बेटा. क्योंकि देखो यहाँ पे अगर हम बहुत सारा पानी दे प्लांट्स को तो वो कितना खराब और वो हो जाता है. पानी को पॉट में अगर बहुत सारा पानी डाल दे तो वो पानी बाहर निकालते हैं. यस, तो पर वाटर में ऐसा नहीं होता. नहीं बेटा. ओके चलो, अभी आप आपको समझ में आया इतना पार्ट, आपका इकोसिस्टम समझ में आया, अब आप शेयर कर सकते हो. ओके वेट मैम, ओके अब तुम्हारा टॉपिक है ह्यूमन एनवायरनमेंट, पर यहाँ पे क्वेश्चन है व्हाट आर द मेन कंपोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट, तो उसका आंसर क्या आएगा? चलो बताओ, अब हमने पढ़ा ना. हाँ, एयर, वाटर, एयर, वाटर, लैंड एंड दे आर द लिविंग कंपोनेंट्स ऑफ द एनवायरनमेंट, और साथ में बायोस्फीयर भी बोलना है. ओके ओके, दे आर द कंपोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट. ओके अब हम पढ़ेंगे ह्यूमन एनवायरनमेंट. ह्यूमन एनवायरनमेंट यानी के द वे पीपल एनवायरनमेंट पे डिपेंड है. ठीक है, तो यहाँ पे तीन टाइप का ह्यूमन एनवायरनमेंट होता है. एक तो हम एनवायरनमेंट पे कैसे डिपेंड है, उनके खाने पे, उनके पानी पे, फॉरेस्ट के लकड़ी में, नेचुरल गैस पे. फिर हम ह्यूमन एनवायरनमेंट से क्या लेते हैं, हमारी नीड्स को फुलफिल करते हैं और उस हिसाब से उसको मॉडिफाई करते हैं, यानी चेंज करते हैं. ठीक है, जैसे कि डैम बिल्ड करना, मैं फॉरेस्ट को कट कर देती हूँ, वहां पे डैम बिल्ड कर देती हूँ, पानी के लिए बहुत सारा खड्डा कर देती हूँ. तो हम तीन तरीके से ह्यूमन और एनवायरमेंट इंटरैक्ट होते हैं, तीन तरीके से. एक जो हम नेचुरली एनवायरमेंट से लेते हैं, दूसरा हमारे नीड के हिसाब से उसको चेंज करते हैं. ठीक है, तो ये सारे एनवायरमेंट चेंजेस है. तो अब तुम पढ़ो और इसमें कुछ होगा तो मैं आपको समझाऊंगी. ओके, ह्यूमन एनवायरमेंट इंक्लूड्स ऑल ह्यूमन क्रिएशन एंड एक्टिविटीज. ह्यूमन बीइंग्स हैव कंटीन्यूअसली अडैप्ट टू देयर फिजिकल एनवायरमेंट एंड आल्सो अफेक्टेड इट सीन्स द अर्लीस्ट टाइम इन द पास्ट ह्यूमन नीड्स वर बेसिक एंड सिंपल एंड सो ह्यूमन बीइंग did not distribute the environment much over a period of time. With increase of population, human needs also increased. People started to expand their area of influence. Forests were cleared to get land for agriculture. New towns were built, animals were killed for food and other needs. All these activities have had
and adverse effect. Adverse effect on the environment. For example, many species of animal means अलग अलग जाति के एनिमल स्पीशीज यानी डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल ओके मेनी स्पीशीज ऑफ एनिमल्स एक्सटिंग यानी के जैसे डायनासोर्स चले गए डायनासोर्स यस गायब डिफॉरेस्टेशन यानी के टू कट मोर ट्रीज यस ओके सुहानी अब यहाँ से जो पार्ट है ना मैम खत्म हो गया ह्यूमन एनवायरमेंट ह्यूमन एनवायरमेंट वाला मैं नेक्स्ट लेक्चर में वापस थोड़ा समझाऊंगी सारी एक्सरसाइज और समरी आपको बताऊंगी ठीक है okay. जितना करवाया एक बार उसको रीड कर देना तुम स्टॉप कर लो ये शेयरिंग और रुकना एक मिनट चलो डेरिया एंड मैम टुडेज होमवर्क मैंने अंडरलाइन करवाया ना एनवायरमेंट के बायोटिक अबायोटिक वो एक एक लाइन का करवाया और एक बार मैंने जितना समझाया उसको एक बार रीड कर देना ओके मैम डेरिया बेटा लैंड वाटर एयर बायोस्फीयर उन सब की डेफिनेशन हाँ लिख सब लिखना है हाँ लिखना हाँ बोलो मैम एंड मैम हाँ समरी लिखनी है समरी लिख दो ओके मैम डेरिया वीडियो तो ऑन करो बेटा कितना वर्क किया दिखाओ मुझे यस मैम मैं दिखाता हूँ मैम देखो रुको बाकी के बच्चे अभी अपना वीडियो ऑफ रखो दक्ष वीडियो ऑफ रखो बेटा अपना ओके कितना बाकी है बेटा तेरा एमसीक्यू मैम मैम मेरा लास्ट 4 या 5 ही बाकी है मैम 28 से बाकी है अच्छा अभी मुझे पहले का आंसर बताओ भी जितना कर दिया उसके आंसर एक बार चेक करवा दो पहले का आंसर है प्रभा का वर्धन हाँ दूसरे का मैम दूसरे का आंसर है देव गुप्ता बराबर थर्ड मैम यंगर ब्रदर यस फोर्थ मैम राज वर्धन राइट फिफ्थ मैम मैम राज वर्धन बेटा ऑप्शन देखो राजेश्री सिर्फ राजवर्धन की बहन थी हर्षवर्धन की भी बहन थी ना हर्षवर्धन की मैं हर्षवर्धन तो दोनों आएगा बी एंड सी दोनों लिखना है ठीक है ना फिर मैम वो सिक्स नंबर में है भास्कर वर्धन गलत है ना बेटा राजेश्री को किसने जेल में डाला था भास्कर वर्मन ने थोड़ी डाला था देवगुप्त ने डाला था ना राजेश्री को जेल में करेक्शन कर दो वहां पे आंसर आएगा देवगुप्त यस मैम फिर सेवंथ नंबर मलवा मालवा राइट एट का मैम थाने वो मैम एट नंबर मैम एट नंबर शस्त्र नहीं बेटा पंजाब आएगा उसका आंसर पंजाब हाँ पंजाब आएगा यस चलो अभी नाइन मैम नाइन्थ नंबर है मैम नाइन्थ नंबर किंग ऑफ गॉल गलत बेटा मैंने बोला था ना टेक्स्ट बुक की हेल्प लेना ये दिवाकर मित्रा तो यस सुहानी बेटा यू कैन लीव जो होमवर्क है वो कंप्लीट कर देना धैर्या दिवाकर मित्रा तो बुद्धिस्ट हर्मिट था ना जिसने हर्षवर्धन को हेल्प किया था उसकी बहन को छुड़ाने में यस मैम टेंथ मैम टेंथ नंबर मनोज कनोज कनोज सॉरी चलो राइट इलेवेंथ मैम इलेवेंथ नंबर रुकेश पुरकेश पुरकेश नहीं बेटा गलत हर्षवर्धन ने किसकी हेल्प ली थी भास्कर वर्मन की ली थी शशांक को हराने में ऑप्शन बी यस मैम गलत कामरू सी आएगा उसका ऑप्शन यस मैम मैम 2 मिनट यस मैम मैम 12th नंबर है चाणक्य
13 नंबर चालक्य है, चलो राइट है। 14 मैं 14 नंबर थे साउथ, चलो राइट है। फिर 15 मैम, 12 नहीं गलत, 7 7 यस मैम, 16 मैम मैम कनौज राइट, हाँ कनौज राइट, 17 मैम मैम फिर मैम 17 नंबर देवकर मित्र, चलो राइट, 18 यस मैम, 18 नंबर 3 राइट, 19 मैम ऑल ऑफ दिस यस राइट, 20 मैम कमांडर चीफ मिनिस्टर राइट, 21 मैम राजपूत, राजपूत राइट, नहीं प्रतिहारा, प्रतिहारा गलत, यानी द्वारपाल, yes, प्रतिहारा का क्या आएगा, द्वारपाल डी मैम, 22 नंबर 10 गलत बेटा, मैंने बोला तो आंसर 5 आएगा इसका मैम, नो मैम वो तो 23 नंबर में 5 आएगा मैम, 22 नंबर में तो हर्षवर्धन हेल्ड द बुद्धिज्म रीजियंस मीट एवरी डेस इयर्स, तो मैम 10 नहीं आएगा, 1 उसका 1 आएगा, 23 का 5 आएगा, यस मैम, मैम फिर मैम वो 23 नंबर में 5 आएगा, 24 मैम, 24 नंबर में मैम 2 मिनट मैम, मैं 24 नंबर लिखना भूल गया, 25 कर दिया, रुको 24 से 34 तक वापस एक बार देख लेना, आगे का मैं MCQs और filling the blanks आपको दूंगी, आपको सॉल्व करना है, ठीक है, अभी दूसरे बच्चों का शुरू होने वाला है क्लास, बाय बाय। क्वेश्चन नंबर 1 इज कंप्लीटेड, क्वेश्चन नंबर 2 ना, क्वेश्चन नंबर 2 में बड़ा देखो क्या दिया है, वेरी बड़ा, सबके पास टेक्स्ट बुक है, अगर स्क्रीन शेयर नहीं करूंगी चलेगा, यस मैम, मैम मैम चलेगा चलेगा, verify first wala verify matlab beta LHS into RHS mam aap jo likha hai wo humko likhna hai ha LHS verify ka matlab hota hai LHS equals to RHS left hand side LHS का मतलब होता है लेफ्ट हैंड साइड, ओके, तो यहाँ पे है लेफ्ट हैंड साइड पे AD right, AD into
7 plus minus 3. So left hand side पे ये. Now यहाँ पे हम पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे. तो ये ब्रैकेट 18 मैम 18 into 7 minus 5. बेटा आंसर कोई नहीं बोलेगा. जस्ट यू कैन ना यू कैन डू वन थिंग. मैं यहाँ पे चैट बॉक्स ओनली होस्ट कर रही हूँ, उसमें सिर्फ अपना आंसर लिखो बस. कोई भी चिल्ला के आंसर बोलेगा नहीं. जाना बड़ा तुमको नोटबुक में करना है. तुम्हारा कंप्लीट हो चुका है. ओके मैम. डू इट इन योर नोटबुक अगेन. तो सेवन एल एच और सब लिखना है ना हमको. तो सेवन माइनस थ्री कितना होता है? फोर. So 18 4 is 70. Yeah, LHS. This is your LHS. Now you have to move to RHS. अब हम RHS solve करेंगे. और देखेंगे उसका answer भी 72 ही आ रहा है कि नहीं आ रहा. So 18 सबसे पहले bracket solve करेंगे. 18 7 का कितना होता है? What is 18 into 7? मैम आपने जो क्वेश्चन है ना उसमें क्वेश्चन ऐसा है 18 मल्टीप्लाई 7 डिवाइड माइनस 3 है. तो आपने 7 प्लस डिवाइड नहीं है मल्टीप्लाई है. मैंने सही लिखा है. हम एक्सरसाइज 1.3 कर रहे हैं. Answer is 72. 72 minutes. Yes, ma'am. 72. Same 72. सब लोग करो बेटा टेक्सटबुक पे से देखिए सेकंड क्वेश्चन. LHS minus 21 minus 4 minus 6. So minus 21 into minus 4 minus 6 is minus 10. Minus 4 minus 6 is minus 10. So minus 21 and minus 10. ये दोनों का multiply plus 2 minus 5 cancel. Plus 2 10. Plus 2 10. 210. अब RHS. ये ब्रैकेट पहले सॉल्व करेंगे. तो देखो बेटा इधर माइनस अगेन माइनस एंड माइनस दोनों मल्टीप्लिकेशन इट विल गेट कैंसिल. सो 4 1 4 4 2 8 84 4 2 8 84 माइनस एंड माइनस कैंसिल 6 1 6 2 12 126 210 126 is equal to 210. Right? So 210 is the correct answer. LHS as well as RHS. So both are equal. LHS equals to RHS. Okay. Sure. Make some.
next question. For any integer, what is minus 1 into a? For any integer a, what is minus 1 के साथ कोई भी नंबर जब मल्टीप्लाई होता है a? मैम माइनस ए मिल गया. तो माइनस ए. माइनस ए. राइट. और सेकंड में दिया है डिटरमाइन द इंटीजर हुज प्रोडक्ट विथ माइनस वन इज. मतलब तुम्हें बताना है जैसे पहला दिया है माइनस 22. इसके साथ अगर माइनस वन मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस 22 हो जाएगा क्योंकि दोनों माइनस माइनस कैंसिल हो जाएंगे. सेकेंड 37 पॉजिटिव नंबर. पॉजिटिव नंबर अगर माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो आंसर नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि एक ही माइनस है ना. दो माइनस होते हैं तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाता है. थर्ड जीरो. अब जीरो के साथ जीरो मल्टीप्लाई होता है जीरो आंसर जीरो ही आता है. नाउ क्वेश्चन नंबर 4. Starting from minus 1 into 5, write various products showing some pattern to show minus 1 into minus 1 equals to 1. Starting from minus 1 into 5. Minus 1 into 5 से start करना. Okay? And you have to go various products showing some pattern to show minus 1 into minus 1. जैसे कि minus 1 और minus 1 को multiply करते हैं तो positive बन आ जाता है. ऐसे तुम्हें pattern show करना है. मतलब various number of products लिखने हैं. ठीक है? तो 5 है. So write down 4. Minus 1 into 5, so that is minus 5. Okay, फिर करो minus 1 into 4, minus 1 into 3 करो, कितना आया? Minus 4. इधर क्या आया? Minus 3. Now it is like additive inverse. Yes, right. Additive inverse. 5 है उसका additive inverse. 4 है उसका additive inverse. 3 है. But ऐसा हर बार नहीं होगा ना? ये होगा. सब में होगा. मैम इट विल हैपन. यस. मतलब इसका मतलब कि अगर हम माइनस वन से कुछ भी मल्टीप्लाई करते हैं तो नंबर का एडिटिव इनवर्स ही आता है. मैम आपने जो अभी इधर लिखा है वो हमको लिखना है ना. हाँ. देखो जो माइनस वन एक नेगेटिव नंबर रखा. नेगेटिव नंबर का एडिटिव इनवर्स हो गया 1. फिर अगर तुम माइनस वन इंटू माइनस टू करो देखो माइनस टू का एडिटिव इनवर्स हो गया 2. This is the pattern. Okay? तो हम pattern क्या मिल रही है कि minus 1 multiply with any number. So you get additive inverse of A. वो जो number होगा उसका additive inverse हो जाएगा. Minus 1 into 1 minus 1 नहीं आएगा. Completed? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, a very important question, question number 5. Very important one. Thank you.
Find the product using suitable properties. Suitable property. Property को use करके करना है बेटा, ये important चीज है. देखो इसको मैं ऐसे ब्रैकेट में कर देता हूँ, क्योंकि हमको प्रॉपर्टी यूज करनी है. यू हैव टू यूज प्रॉपर्टी ओनली. तो इसको मैंने ऐसे ब्रैकेट में किया. अब देखो दोनों ब्रैकेट में कैन यू सी समथिंग कॉमन? बीच में तो प्लस है, वो दोनों ब्रैकेट्स में कुछ कॉमन दिख रहा है क्या? यस मैम. प्लस 48. 48 मैम. माइनस 48. 48 के माइनस 48. माइनस 48 निकालोगे तो भी चलेगा, आंसर उसमें भी आएगा, बट मेरे को माइनस दोनों में दिख रहा है तो माइनस ही निकाल दो. माइनस 48 बोथ द साइड. ओके सो -48 कॉमन निकल गया फर्स्ट ब्रैकेट. इधर ये फर्स्ट ब्रैकेट है, फर्स्ट ब्रैकेट -48 कॉमन निकल गया तो आया 26. क्या बचा? ये निकल गया बाहर. ठीक है, तुम्हें ऐसे नहीं करना, मैं तुमको सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए कर रही हूँ. क्रॉस तुमको एग्जाम में ऐसे क्रॉस नहीं करना. दोनों ब्रैकेट में देखो -48 इधर भी माइनस निकल गया. अब दोनों ब्रैकेट में जो बचा है उसको हम यहाँ लिखेंगे. तो ये फर्स्ट ब्रैकेट में बचा 26, सेकेंड ब्रैकेट में बचा -30. डन. अब इसे सॉल्व. ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, कौन बताएगा मैम? कैन आई? हाँ, कम्युनिटिव प्रॉपर्टी. नो बेटा, हमने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी करी थी, नहीं करी? नो मैम, नहीं करी. हाँ, मेरे को डाउट गया ये. डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी बेटा इसको बोलते हैं, इसे बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. डिस्ट्रीब्यूटिव, ठीक है. इसको जस्ट इमेजिन लाइक यू आर डिस्ट्रीब्यूटिंग समथिंग, है ना, कोई डिस्ट्रीब्यूट होता है इसमें, इसलिए इसका नाम डिस्ट्रीब्यूट होता है. डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी क्या होती है बेटा? A into B plus C. तो ये जो बात A है ना, वो सबको डिस्ट्रीब्यूट होगा, वो B को भी डिस्ट्रीब्यूट होगा और C को भी डिस्ट्रीब्यूट होगा. तो ये कैसे लिखेंगे? A into B plus A into C, और बीच में ये वाली साइन जो भी हो, इधर माइनस हो तो माइनस, प्लस हो तो प्लस. मैम वो ऊपर वाला सम है, वो अभी आधा ही है ना? हाँ बेटा, वो आधा है. ओके, अंडरस्टूड एवरीबॉडी बेटा? डिस्ट्रीब्यूटिव. यस मैम. ठीक है, अब ये वाला सॉल्व कर लो. तो ये तो हो गया, अब इसे ब्रैकेट सॉल्व करना है. आंसर को 48 से मल्टीप्लाई कर दो. Done, ma'am. -36 1 10. I'm done. 26 minus 36 बेटा? -10. 10. -10. Very good. Bracket का answer -10 आएगा. And -48 into -10 is? +480. Correct. यहाँ पे answer आया. -48 into 26 minus 36, that is -10.
plus 40, 480. 480. Okay. So that's the correct answer. 480. Now, ये done. अब देखो बेटा, अब मैं जो शब्द बता रही हूँ वो तुम्हें करने same properties अभी करने. Question number one, mainly question number. ठीक है चलो मैं कर लेती हूँ. Let's do it. Second one लिखो. Write down second one. 53 वाला सेकंड वाला करो डी वाला हाँ 53 8 क्या करेंगे बोलो एनी आइडिया एनीबडी हैव इट यूजिंग प्रॉपर्टीज डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना है मैम कैन आई हां बोलो बोलो मैम माइनस 25 को ब्रेक करके 100 प्लस 25 100 प्लस 25 करे मैम कहना पर वो 53 को बाहर निकाल के भी तो कर सकते हैं ना 53 मैम 8 मल्टीप्लाई माइनस 125 मल्टीप्लाई 53 ब्रैकेट में लिखे गया यस 8 और 125 को मल्टीप्लाई क्यों करो तो कितना आता है ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी 8 और 125 को एक ब्रैकेट में और फिर हम करेंगे 53 को बाहर मैम पहले 53 नहीं लिखा 14180 आंसर आएगा बेटा आंसर पूछा दिया ना मैंने आंसर पूछा मैंने बेटा सब लोग यहां पर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं आंसर नहीं बोलना है ऐसे 1000 आएगा हां 1000 आएगा करेक्ट माइनस 1000 आएगा माइनस में है ना तो माइनस 1000 इनटू 53 प्रॉपर्टी का नाम कितना रहेगा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर मल्टीप्लिकेशन कितना है सर और अब ये हो गया 53 माइनस 53 1000 यस ठीक है क्यों किया बेटा देखो 125 125 इन सब से कुछ भी मल्टीप्लाई होता है ना तो 10000 100 ऐसे सब नंबर्स ही आते हैं इसलिए उन दोनों को पहले किया नहीं तो तुम इन दोनों को करोगे तो तुम्हें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा यहाँ मेरे को मल्टीप्लाई करने की कुछ भी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी डायरेक्ट आंसर आया ये 1000 इंटू 53 50000 ओके सो द नेम ऑफ द प्रॉपर्टी इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर मल्टीप्लीकेशन ओके Now you have to do question number 3, C वाला, C, उसमें भी देखो, किसको तुम grouping, किस, कौन से दो numbers का group लेके करोगे, proper group बनना चाहिए, जिसमें कुछ 100 या ऐसा कुछ आए, तो मैं C में मैम 102 को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे 102 मैम कैन आई से हां बोलो मैम 25 माइनस 25 मल्टीप्लाई बाय माइनस 4 को लेके मैम 25 और 4 देखो 5 के मल्टीपल्स आते हैं ना बेटा तो उसको मल्टीप्लाई कर देने का 5 का आया देखो सी में 15 माइनस 25 माइनस 4 माइनस 10 इन दोनों को सॉल्व करेंगे और ये दोनों बाकी दोनों को रखेंगे तो ऐसे ग्रुप बना देते हैं 15 और माइनस 10 को एक साथ माइनस 25 माइनस 4 को एक साथ प्रॉपर्टी का नेम सेम एसोसिएटिव प्रॉपर्टी एसोसिएटिव हम किसी भी ऑर्डर में इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं राइट मल्टीप्लाई का ये बेनिफिट होता है फर्स्ट और फोर्थ को कर सकते हो फर्स्ट और थर्ड किसी को भी ऑर्डर में कर सकते हो यहाँ पे लिखना एसोसिएटिव ये क्यों किया अब देखो 15 टेंजा क्या हो गया 150 15 टेंजा 150 25 फोर सा 100
दोनों माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, 100, और अगर 100 से तो ये सिंपल हो जाएगा मल्टीप्लाई 1 and 2, माइनस 15,000. माइनस 41 मल्टीप्लाई बाय 102. अब उसमें ना बेटा 102 को राइट ऑफ 100 प्लस 2. दो ही नंबर है सिर्फ, तीसरा नंबर नहीं तो एसोसिएटिवली लगा पाए. माइनस 41 10, तो इसमें क्या करोगे, ये 100 के नियर होता है ना, 100 को डिवाइड पार्ट में कर देंगे, अलग अलग पार्ट कर देंगे. और अब तुम लगाओगे इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, लगाओ सब लोग, अप्लाई डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. रिमेम्बर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी राइट, माइनस 41 को 100 से, फिर माइनस 41 को 2 से. और बीच में जो साइन है ई वाला खुद करना है बेटा, ई और एफ डू इट, ई एंड एफ भी करना. यहाँ पे माइनस 41 102 को यू हैव टू राइट डाउन 100 प्लस 2. सो माइनस 41 इंटू 100 पहला, फिर माइनस 41 इंटू 2 माइनस 4. डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी सी बेटा, इट्स लाइक व्हाट हाउ यू हैव टू रिमेंबर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. जैसे मंदिर के बाहर प्रसाद बांटते हैं, प्रसाद डिस्ट्रीब्यूट होता है ना, तो एक पर्सन खड़ा होता है और पीछे लाइन लगी होती है, तो जितनी भी लाइन लगी होती है, जैसे मैं प्रसाद डिस्ट्रीब्यूट कर रही हूँ, आई एम डिस्ट्रीब्यूटिंग दैट प्रसाद, लड्डू डिस्ट्रीब्यूट कर रही हूँ मैं, पीछे लगी है 20 लोगों की लाइन, तो मैं सब एवरी 20 पीपल को आई एम गोइंग टू गिव दैट लड्डू. That is distributive property. ठीक है, मैं कॉमन हूँ, मैं वही रहने वाली हूँ और वो एक एक पर्सन निकलते जाएंगे. फर्स्ट पर्सन को दिया निकला, फिर सेकेंड आया, सेकेंड को दिया निकला, फिर थर्ड आया. तो सेम वे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, यहाँ पे ये माइनस 41 ये कॉमन है बेटा, और ये अंदर ब्रैकेट के अंदर, तुमको अभी यहाँ पे सिर्फ दो, और तुमको आगे कभी भी ऐसे तुम 10 नंबर भी रखो ना आगे ब्रैकेट में, तो माइनस 41 वो 10 के 10 नंबर के साथ मल्टीप्लाई होगा, जितने भी नंबर हो ब्रैकेट में. तो यहाँ पे ब्रैकेट में दो ही नंबर है, 100 एंड 2, 100 है एंड 2 है, तो माइनस 41 100 के साथ मल्टीप्लाई, माइनस 41 2 के साथ भी मल्टीप्लाई, दैट इज कॉमन डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉपर्टी. तो ये हो गया माइनस 14100 माइनस 82. यस मैम. राइट, सो ये आ गया माइनस 41 8 2. मैम फाइव नंबर भी करा दो मैम एक बार. हाँ बड़ा सर, क्वेश्चन नंबर 4. दोनों ब्रैकेट में कॉमन नंबर कौन सा दिख रहा है, 625. अब कौन सा लोगे, माइनस के प्लस,
कॉमन बड़ा माइनस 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 चले, अगर माइनस माइनस होता तो माइनस में लेते कॉमन, है ना, पर यहाँ पे एक पॉजिटिव है 625, एक नेगेटिव है, तो लेट्स टेक ओनली पॉजिटिव वाला, ठीक है, तो 625 सिर्फ 625 माइनस में निकाल दिया, क्या बचाएगा, 625 निकल गया, माइनस 35 प्लस, अब देखना ध्यान से इधर, सिर्फ 625 निकला है, ये माइनस बच गया इस ब्रैकेट में, तो उसको तुम्हें उड़ा नहीं देना है कि वो तो गया, जाने दो, ऐसा भी करना है, वो माइनस है, माइनस 65, ओके, ठीक है, माइनस 65, लाइक दिस यू विल राइट, अब इसे सॉल्व, माइनस 100 मैं माइनस 100 100 माइनस 625 डबल 0 दिस इज योर आंसर, ओके, एवरीबॉडी व्हाट द आंसर, यस मैम, यस मैम, ओके, फिर f वाला देखो, उसमें क्या दिया है 50 और ब्रैकेट में तुम्हें दिया है 7 दिया है बाहर, ब्रैकेट में दिया है 50 माइनस 2 सेम है, 7 कॉमन है, वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है किसके साथ, ब्रैकेट के अंदर जो मेंबर्स है उनके साथ, ओके, सो दिस विल बी 7 इंटू 50 और 7 इंटू 2 और बीच में क्या आ जाएगा माइनस, बीच में आ जाएगा माइनस, थ्री फिफ्टी माइनस 35 336 336 तो चलेगा, ये सारे सब बिना प्रॉपर्टी के बोल सकते हैं, बोला है प्रॉपर्टी और बोलेंगे प्रॉपर्टी से ही बोलेंगे करके, तो इसलिए हमें करना पड़ेगा, माइनस 17 माइनस 29 बताओ क्या करेंगे इसमें, माइनस 17 इंटू माइनस 29 हाँ तो कैसे बेटा, प्रॉपर्टी से करना है ना, मल्टीप्लाई नहीं करना है सीधा, मैम वी विल यूज डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी 20 प्लस 9 के लिए यहाँ पे किसको कन्वर्ट करें, मैम 27 को मल्टीप्लाई माइनस 30 प्लस 1 यस, ऐसा ना बेटा कंपलसरी नहीं होता, तुम मैं ना 17 को भी कर सकते थे, 20 माइनस 3 3 माइनस 20 यू कैन डू दैट, ठीक है, आपको कंपलसरी नहीं है, क्या मार्जिन माइनस 30 प्लस 1 माइनस 21 को क्या लिखेंगे, माइनस 30 प्लस 1 अब डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे, माइनस 30 हाँ प्लस 1 क्यों, माइनस 1 होगा ना 29 है तो, बेटा 25 है कि माइनस 29 है, यस प्लस माइनस 17 को मल्टीप्लाई करेंगे 1 मैं वहाँ पे 30 कैसे आया? पर 29 क्या होता है? 30 में से 1 माइनस होता है ना 29
29 को क्या लिखते, 30 माइनस 1, पर मेरे को माइनस 29 चाहिए, इसलिए माइनस 30 प्लस 1, बड़े नंबर को बड़ा साइन माइनस। मैम एक बार फिर से समझा ना, माइनस 30 प्लस 1 कैसे आए? लास्ट वाला खुद करोगे सब लोग? मैम आपकी स्क्रीन थोड़ी, लास्ट वाले बताओ क्या लगता है क्या होगा लास्ट में, लास्ट वाले सब में? मैम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, यस, बट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी फॉर्मूला क्या निकलता है? 57 इनटू 1 देखो माइनस 57 माइनस 19 प्लस 57, देखो ये दोनों मल्टीप्लाई में इसको ब्रैकेट कर दिया, प्लस इसके साथ मल्टीप्लाई में बंद कर दो, सेम ही चीज होती है ना, 57 मल्टीप्लाई 57 ही होता है। अब कॉमन निकालो, नाउ यू कैन टेक आउट कॉमन, 57 यस। Fifty-seven multiply 19 and 57 multiply 1. मैम डन, 7 कॉमन निकाला तो माइनस और माइनस प्लस 19 होगा बेटा, सिर्फ 57 अगर कॉमन निकाल दे, माइनस इधर माइनस इधर हो गया प्लस 19, पता चला मैंने सिर्फ 57 कॉमन निकाला, सिर्फ 57, तो ये इधर एक माइनस और इधर भी एक माइनस, तो दो माइनस हो गए पॉजिटिव, तो सिर्फ 19 प्लस यहाँ पे भी 57 कॉमन तो आया 1, तो 57 20 7 40 1 1 4 0। तुमने देखा बड़े चीफ नोट की प्रॉपर्टी से स्टेप्स बढ़ जाते हैं बट कैलकुलेशन कितना कम हो जाता है, उसी बड़े बड़े नंबर्स हैं हमको कैलकुलेट करें भी नहीं आंसर आ गया, विदाउट डूइंग कैलकुलेशन यू गेट आंसर सिंपल कैलकुलेशन, इसीलिए प्रॉपर्टी का यूज होता है, ठीक है।